इतने सारे रंगों में तुम्हें ये ल़ू का लाल रंग पसंद आया क्या इन प्यारी सी मुस्कराहटों से तुमने भी धोका खाया क्या के तुम हो मेरी कलम तुम ही मेरी डाइरी हो तुमारे लिए क्या लिखू जानम तुम ही तो मेरी शायरी हो आजकर लोग पुछने लगे हैं कि क्यों जिब में इतनी कडकी है कि आजकल लोग पुछने लगे हैं कि क्यों जिब में इतनी कड़की है अब उन्हें क्या बताऊं इसकी वजा वो डिम्पल वाली लड़की है शुक्रिया शुक्रिया तुम्हारा मुझसे रूट जाना वो लड़के इसी बात से परिशान होते हैं यह लड़किया को कितना मनाएं तो तुम्हारा मुझसे रूट जाना जैसे इन पत्तों का पेडों से तूट जाना के तुम्हारा मुझसे रूट जाना जैसे इन पत्तों का पेडों से तूट जाना खता हवा की है या फिर मोसम ने बनाया है ये रास्ता अब छोड़ भी दोना गुसा, तुमें रब का वास्ता कि जाने कितने मिटे, जाने कितनों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया मैसूस किजेगा पंक्तियों को कि जाने कितने मिटे, जाने कितनों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया तब जाकर उन लोगों ने इस देश को आजाद किया भगत चंद्रशेकर और सुख्देव ने अपने अपने हिस्से का काम किया बापु ने फिर आकर अपना पितरत्व काम किया एसे चला कुछ वक्त का पहिया अंग्रेजों ने देश छोड़ने का एलान किया तब जाकर उन लोगों ने इस देश को आजाद किया अब आजादी इस युक के लिए आप लोगों को मैं बताना चाता हूँ मैं खुद भी इस से सिखना चाता हूँ तो पंक्तिया सुनियेगा और महसूस किजेगा कि आजादी के इस जशन को हम यूही मनाना सिख गए आजाद आजाद कहते कहते हम खुद के हातों बिग गए कि आजाद आजाद कहते कहते हम खुद के हातों बिग गए अरे होती क्या है आजादी इस युक को सिखला दो कोई फिर से भगत चंदरशेकर इन बच्चों को बना दो कोई देश हुआ आजाद फिर भी इनसानों में गुलामी है अरे देश हुआ आजाद फिर भी इनसानों में गुलामी है आओ चल कर देख ले खुद में कितना कितना पानी है अब सुनो ये नो जवानों के लिए है तलवार चलाना तो भूल गए हैं सब खुन में उबाल तो बहुत है पर आता कोई नहीं है सामने तो तलवार को हम केसे चला सकते हैं आजादी में हमारा योगदान केसे दे सकते हैं वो सुनो अरे खुन बहाना बूल गए तो हाथ चलाना शुरू करो इन कोरे कोरे कागजों पर आजादी के अक्षर बुनो तब जाकर इस देश में नए युक की क्रांती आएगी सोते हुए गुलामों को इस देश की याद दिलाएगी राष्ट्रगान का खुद पर थोड़ा स्वातों अमल करो अरे राष्ट्रगान का खुद पर थोड़ा सातों अमल करो इस गुलामी के कीचड को आजादी का कमल करो के तुम गुसे में कितनी अच्छी लगती हो के तुम गुसे में कितनी अच्छी लगती हो मानो जैसे एक प्यारी सी बच्ची लगती हो चेहरे पर तुमारे ये जो नूर है सच मानो ये सब उस गुस्से का ही कसूर है मुस्कुराहट तो तुमारे चेहरे की नवाब है पर सच कहूं गुस्सा उससे भी लाजवाब है देखो तुम्हारा ये मुखड़ा कितना न्यारा है तुमसे ज़्यादा तु तुम्हारा घुसा प्यारा है कि नजर नजर में दिदार होता है सुनिएगा कि नजर नजर में दिदार होता है असर करे तभी तो प्यार होता है कि नजर नजर में दिदार होता है असर करे तभी तो प्यार होता है और जो ये तुम लगाते हो इश्की की डालिया हम पर इनी अदाओं से तो ये दिल बिमार होता है